हेलो एवरीवन। भर्ती बोर्ड ने 6 अक्टूबर 2022 को यह लेटर जारी किया है जिसमें पुरुष एवं महिलाओं के लिए उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय के 295 पद, उप निरीक्षक गोपनीय सत्कर्ता के 20 पदों पर, सहायक उप निरीक्षक लिपिक के 624 पदों पर, सहायक उप निरीक्षक लिपिक के 32 पदों पर एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के 358 पदों पर सीधी भर्ती 2020-21 के अंतर्गत बोर्ड की विज्ञप्ति 19 जुलाई 22 के द्वारा टंकण परीक्षा हेतु अहर्ह अभ्यर्थियों की सूची बोर्ड की वेबसाइट पर प्रदर्शित की गई थी, जिसमें कतिपय अभ्यर्थियों द्वारा बोर्ड में उपस्थित होकर प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किए गए थे, जिनका परीक्षण बोर्ड स्तर पर गठित समिति द्वारा किया गया। समिति द्वारा संलग्न सूची में अंकित अभ्यर्थियों के कंप्यूटर प्रमाण पत्रों को ओ लेवल के समकक्ष पाए जाने के कारण सही मानते हुए 41 अभ्यर्थियों को टंकण परीक्षा हेतु पात्र पाया गया है। दोस्तों, इनके जो कंप्यूटर प्रमाण पत्र थे ओ लेवल के समकक्ष जो पाए गए, उनको सही पाते हुए 41 अभ्यर्थियों जो पूर्व से अभ्यर्थी थे उनके अतिरिक्त 41 अभ्यर्थियों को टंकण परीक्षा देने का एक मौका दिया है, जिनकी टंकण परीक्षा कराई जाएगी। टंकण परीक्षा हेतु पात्र इन 41 अभ्यर्थियों की सूची संलग्न की जा रही है। जिन अभ्यर्थियों द्वारा उप निरीक्षक गोपनीय के पद हेतु आवेदन पत्र में विकल्प दिया है, उनके द्वारा टंकण परीक्षा में सफलता प्राप्त करने पर अहर्कारी प्रकृति की आशुलिपिक परीक्षा में सम्मिलित होने और सफल होने की अपेक्षा की जाएगी। यानी कि जो टाइपिंग टेस्ट में पास हो चुके हैं उनको आशुलिपिक की परीक्षा कराई जाएगी। दोस्तों, जो पूर्व के अतिरिक्त 41 कैंडिडेट और सिलेक्ट हुए हैं एसआई कॉन्फिडेंशियल, एएसआई मिनिस्ट्रियल, जिसमें कुल 34 कैंडिडेट हैं। ये इनका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर दिए हैं और इसमें एएसआई अकाउंट के 9 कैंडिडेट हैं। बस आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।